तो आप एक मैकेनिकल कीबोर्ड खरीदना चाहते हैं और आपका बजट 2500 रुपए है। आपने इस रेजर शैडो ब्लेड के बारे में पहले ही सुना होगा। वैसे इसकी कीमत कभी कभी 2200 रुपये तक आ जाती है। अपने पिछले वीडियो में मैंने अपने फर्स्ट इंप्रेशंस को शेयर किया था और इस कीबोर्ड की फीचर्स को भी शेयर किया था। मैं आपका समय बर्बाद नहीं करना चाहता, इसलिए मैं अपने पिछले वीडियो में कही गई किसी भी बात को दोहराऊंगा नहीं। तो इससे पहले वो वीडियो देख लीजिए, और अगर आप देख चुके हैं तो चलिए शुरू करते हैं। इस कीबोर्ड के प्रोज के साथ यह एक बहुत अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड है। इसमें अच्छा RGB है, एक वॉल्यूम नॉब है, ये रिस्ट रेस्ट के साथ आता है। ये बहुत प्रीमियम दिखता है, आप इसे देखकर यह नहीं कह सकते कि ये 2500 रुपये का है। अब कॉन्स, इस कीबोर्ड का रिस्ट रेस्ट प्लास्टिक का बना है और यह सिर्फ प्लास्टिक का एक टुकड़ा है। और वे ये भी कहते हैं कि वॉल्यूम नॉब में एक बटन है, जो सच है, लेकिन यह एक गिमिक फीचर है। बटन बहुत हार्ड है और आप इसका उपयोग बिल्कुल नहीं करने वाले हैं, क्योंकि आपके पास स्पेस बार ऑलरेडी है। उनके पास एक सॉफ्टवेयर भी है जिसमें में आप वही काम कर सकते हैं जो आप अपनी कीबोर्ड में ही कर सकता हूँ। तो इस वीडियो का कंक्लूजन ये है कि यदि आप वॉल्यूम नॉब और RGB लाइटिंग चाहते हैं तो आप इस कीबोर्ड को खरीद सकते हैं, लेकिन इस कीबोर्ड को इसके रिस्ट रेस्ट और सॉफ्टवेयर सपोर्ट के लिए न खरीदें। अगले वीडियो में मैं आपको इस कीबोर्ड के कुछ ऑल्टरनेटिव्स बताऊंगा। यदि आप इस कीबोर्ड के बारे में जानना चाहते हैं तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं जो आपकी स्क्रीन के राइट साइड आएगा, और यदि आपने उस वीडियो को देखा तो YouTube को लगता है कि आपको स्क्रीन के लेफ्ट साइड में आने वाली वीडियो में आपको पसंद आएगा। देखते हैं YouTube सही है या गलत। मैं आपसे वही मिलूंगा। टिल देन बाय बाय।